हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। उम्मीद है आप सब अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक सिरप के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है कफ़-ड्रिल। आप इसको खांसी है तो खांसी में आप इसको ले सकते हैं। खांसी में ये बहुत ही लाभदायक है। ये सिरप है 40 से 50 रुपए की आती है। इसका कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। प्लीज़ गाइस, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। लव यू ऑल।